सो हेलो गाइस, तो आपको पता है इसका नाम है राम जी। तो हम लोग हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं, इसलिए हम लोग प्यारा मिट्ठू का नाम रख दिए हैं राम जी। और ये बहुत क्यूट है गाइस। अगर आप इससे कोई सा भी विश मांगोगे ना गाइस, मैं आपको 100% श्योर होके बोल रहा हूँ कि आपको पूरा मिलेगा। देखिए, ये आप लोग के लिए आंख बंद करके विश ही मांग रहा है। तो आप लोग को जो भी चाहिए आप लोग आंख बंद करके विश मांग सकते हैं। और वीडियो को भाई लाइक कमेंट जरूर करना भाई, सब्सक्राइब तो करना भूलना मत, क्योंकि मेरे पास ऐसा बहुत सारा पेट्स है, 3-4 पेट्स है। तो आप लोग सब्सक्राइब करोगे तो मैं धीरे धीरे सब एक्सप्लोर करूंगा, अपना फेस भी एक्सप्लोर करूंगा जब मेरे पास 1K सब्सक्राइबर हो जाएगा। तो गाइस लाइक कमेंट सब्सक्राइब